ये बारिश हो रही है, बहुत तेज़ सुबह से हो रही है। हमारे गांव नहीं, मेरी लोगा सिटी है, हमारा विलेज घर है इधर, तो इसमें सुबह से बारिश है। मौसम बहुत खुशगवार है। ये हमारे घर के पीछे ही टेलीनॉर का खंभा है, टावर यानी। मौसम बहुत प्यारा है।